राजस्थान के मारवाड़ जंक्शन क्षेत्र के आउवा गांव में निर्माणाधीन गोगी नदी के पुल पर एक ट्रोला अनियंत्रित होकर पलट गया, जिससे चालक ट्रोले के नीचे आ गया। इसी दौरान वहां खड़े मजदूरों ने तत्परता बरतते हुए चालक को बाहर निकाला। जानकारी के मुताबिक निर्माणाधीन पुल का कार्य अंतिम चरण में था और पुल निर्माण के लिए मिक्सर ट्रोले का उपयोग किया जा रहा था। इसी दौरान यह हादसा हुआ। हालांकि जेसीबी के जरिए ट्रोले को बाहर निकाल लिया गया है। फिलहाल पुलिस ने मौके पर पहुंचकर घटना की जानकारी ले ली है और आगे की कार्रवाई की जा रही है।